नमस्ते, प्रणाम। आज सर्दी खांसी जो कफ्स या खांसी होता है, इसके विषय में बहुत लोगों ने मुझे कहा है ऐसा समस्या है, तो इसको कैसे करना है। ये जो खांसी जो है, सर्दी खांसी, जो भी किस प्रकार से भी आपका खांसी होता हो, इसमें कैसा खाना है, क्या करना है, कौन सा योगा करना है, ये बहुत कुछ सवाल आते हैं। इसमें सीधा आप ये बात समझना है, जब हमारा ये लंग्स में कफ जाम होता है, टॉक्सिन जाम होता है, जब आदमी को खांसी होता है, ये कफ्स क्यों जमा होता है, कैसे बनता है और इसको कैसे ठीक करना है। इसमें एक सरल आसान उपाय है। इसमें ज़्यादा बहुत कुछ कारण हो सकता है। किसी को जेनेटिकली होता है, किसी को अलग अलग प्रकार खाने के वजह से भी होता है। और योग क्या करना है, योग इसमें आपका शरीर को गर्म करने का बहुत बड़ा एक ज़रूरत है। जो शरीर में ठंडा पड़ जाने से, आपका कफ्स जम होने से, आपका शरीर में एक्सरसाइज, फिजिकल एक्सरसाइज, ब्लड सर्कुलेशन, बहुत कुछ इसमें कारण हो सकता है। इसलिए शरीर को हमेशा फिजिकली योगा व्यायाम तो करना ही है। दंड बैठक वगैरह, सूर्य नमस्कार, इसमें कपालभाति, अनुलोम विलोम तो करना ही करना है। और साथ में खान पान के लिए आपका आंगन घर में ही सब दवा पाया जाता है। जैसे तुलसी को तो आप मिलता ही है, आपका स्क्रीन में पूरा दवा को देखा ही देगा, कौन चीज़ खाना क्या नहीं का। तो तुलसी, अदरक, इसमें गोल मिर्च, मुलेठी, और इसमें आपका शहद, होनी। ये शहद, ये तुलसी, अदरक, शहद, ये गोल मिर्च वगैरह, ये हमारा टॉक्सिन को मारता है। ये बहुत ज़रूरी है, इसको याद रखने से। घर आंगन में मिलता है, इसमें हल्दी भी मिक्स करता है, इसमें दालचीनी भी आप मिक्स कर सकता है। इसको आप काढ़ा बना के पिए, या इसको पीस के ये तो शहद को मिक्स करके सुबह शाम एक समोस खाइए। किस भी प्रकार से आप इसको खाना है। और हमेशा गर्म पानी ही पीने का प्रयास, ताज़ा ही खाना है। इसमें आप फैट वाला मीट, मछली, दारू, अल्कोहल वगैरह नहीं पीना है। ये बहुत ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आदमी फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है, अल्कोहल वगैरह, ज़्यादा फैट वाला चीज़, ज़्यादा अलग अलग गलत चीज़ से खा देते हो आप। सौ मोमो क्या इसमें बहुत कुछ केमिकल वगैरह मिक्स करता है, इसको बिल्कुल नहीं खाना है। कपालभाति आधा घंटा, सूर्य नमस्कार, फिजिकल एक्सरसाइज, दंड बैठक वगैरह आधा घंटा, कम से कम 24 आवर्स में 1 घंटा योगा व्यायाम प्राणायाम तो करना ही करना है। और साथ में आप पतंजलि, आप जैसे हम शहद बोला, अदरक कहाँ मिलेगा, गोल मिर्च कहाँ मिलेगा, तो आप पतंजलि दुकान से भी डायरेक्ट खरीद सकते हैं। इसमें स्वासारी परवाही जो एक लिक्विड मिलता है, इसमें पूरा मिक्स किया होता है। इसमें स्वासारी परवा भी है, आपका संजीवनी है, ज्वर नाशक है। इसमें ज्वर आपका सर्दी बजी की वजह से गर्म हो गया हो, तो आप ज्वर नाशक जो टेबलेट भी आता है, क्वाड भी आता है, टेबलेट को खा के आप थोड़ा सा कपड़ा से ढक के थोड़ा सा सो जाना है। पूरा शरीर का पसीना निकल जाता है, शरीर से टॉक्सिन निकल जाता है। और ऐसे आरोग्यवती भी है, गोल्डन आर्क भी है, बहुत कुछ आप इसमें दवा पतंजलि से उपलब्ध हो जाता है। ऐसे बहुत कुछ दवाई है, लेकिन ऐसे मूल है। ये सब खाने से आपका कफ्स, टॉक्सिन, शरीर का इम्यूनिटी भी अच्छा रहता है। इसमें गिलोय जूस वगैरह भी है, गिलोय टेबलेट भी मिलता है। इसमें गिलोय का पेड़ आप खुद लगाइए, घर में एक टुकड़ा सुबह शाम खाइए। गिलोय का भी खा सकता है, तुलसी आंगन में लगाइए, एलोवेरा लगा सकता है, हल्दी लगा सकता है, शहद पाल सकता है, और मधुमक्खी अपना आप खुद पाल ही सकता है। गोल मिर्च आप अपना आंगन में लगा ही सकता है। तो
मैं चाहता हूँ कोई खरीदने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आजकल कोई कंजेस्टेड हो गया तो आप पतंजलि का खरीद के खाइए और योगा व्यायाम खुद करिए। और 2-3 गोल मिर्च, शहद, अदरक एक टुकड़ा खा के भी आप हल्का गर्म पानी पिए, इससे भी आपका लंग्स का टॉक्सिन खुल जाता है, ठीक हो जाता है। मेन है खान पान। आप शरीर व्यायाम अच्छा खान पान खाए तो दवा का जरूरत नहीं है। फिर भी आप इसमें बहुत कुछ ध्यान रखने का जरूरी है, जिसका कब्ज इसमें ज़्यादा हो जाने से ना इसका आपका टीबी हो सकता है, आपका लंग्स कमजोर, रेस्पिरेशन सिस्टम खराब हो जाता है। इसलिए आप योगा प्राणायाम करने के बाद, दवा खाने के बाद एकदम ये अल्कोहल, दारू, सिगरेट बिल्कुल छोड़ना पड़ेगा आपको। ये आप समय में नहीं तो छोड़ेगा तो टीबी हो जाने से आपका ये लंग्स रेस्पिरेशन कमजोर हो जाता है, खून निकलने लगता है। आदमी ज़्यादा सर्दी काशी होने से माथा दर्द, सीना दर्द, बहुत कुछ समस्याएं हो जाता है। आजकल तो अब सर्दी काशी होना ही एक कोरोना के रूप आदमी देखने लगता है। ये भी बहुत कुछ अब, इसलिए अब इम्यूनिटी को मजबूत करना है, गिलोय खाना है। बाकी जो अब व्यायाम बताया, जो दवा वाद, इसको खाना ही है। इम्यूनिटी क्यों सर्दी काशी होना, बिल्कुल नहीं होने के लिए आप योगा प्राणायाम करिए, अच्छा रहिए, अच्छा खाइए, मस्त रहिए। योगा प्राणायाम के साथ साथ आयुर्वेदिक और खान पान को जरूर आप ध्यान रखना है। आप बॉयलर वगैरह खाते हो, सुअर मीट, अलग प्रकार की जो मीट मच्छी को थोड़ा आप छोड़ना पड़ेगा। आप अच्छा चोखा रोटी खाइए, अच्छा व्यायाम खाइए, गर्म पानी पिए, अच्छा ग्रीन वेजिटेबल खाइए, लौकी का सब्जी बना के खाइए, गोभी का, बहुत कुछ दवा सब्जी आजकल मिलता है। इसके लिए आयुर्वेद में कहा है अन्नमय औषधि, खाना को एक दवा के रूप में खाइए। जो भी चीज़ खा रहे हैं आपका हेल्थ का बेनिफिट, न्यूट्रिएंट, प्रोटीन का बेनिफिट को देख के खाइए। इसलिए आपका दूध के साथ थोड़ा सा आप हल्दी और शिलाजीत मिक्स करके खाए, शरीर गर्म रहे। और योगा प्राणायाम एक्सरसाइज तो करना ही है। इसे मस्त रहिए, मस्त खाइए। और बाकी जो भी मेरा आबूटानी तोंगे यूट्यूब चैनल की ओर से आपको जो भी ज़रूरत है हम आपको बताने का प्रयास करेगा। सभी को जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेदिक। स्वदेशी अपनाइए, देश बचाइए, स्वदेशी धन बेतक लगाइए, मस्त रहिए। इसी शब्द के साथ सभी को नमस्ते, प्रणाम।